आज श्रावणर द्वितीय सोमवार राज्यर विभिन्न शैवपीठ में लगी काउड़िया गहली महादेव को जलाभिषेक कर आशीर्वाद भिक्षा करुछंती हजार हजार भक्त। हीराकुद डैम्र निषिद्ध अंचल में नियमर खोलाखोली उल्लंघन गेट खोलिबा बेले ड्रोन उड़ाइले ब्लगर। 24 वर्ष अपराग बीजेडी सरकार जंत्रणा भोगुछंती ओडिशावासी हु हु होई आलू दर बढ़ुथिबारु चिंतारे खाउटी। बरगढ़ नकली शिक्षकों को धरिबा पाई चली धरपगड़ पोल खोलिबा परे अंडरग्राउंड हेबारे लागिछंती नकली शिक्षक। रत्नभंडार मरामती नहीं श्रीमंदिर प्रशासन कार्यालय में आज बसी गुरुत्वपूर्ण बैठक। तदारख कमिटीर अध्यक्ष जस्टिस विश्वनाथ रथों अध्यक्षतार दिन 11टार आरंभ होईछि बैठक। भुवनेश्वर अबकारी विभाग जॉइंट कमिशनर घरे विजिलेंस चढ़ाऊ आय बहिर्भूत संपत्ति ठूल अभियोग चढ़ाऊ जारी। प्यारिस ओलंपिक रे आज शूटिंग हॉकी और तीरंदाजी उपर समस्त नजर रहिबो। प्रथम मैच रे न्यूजीलैंड को हराइथिबा भारतीय हॉकी टीम आज द्वितीय मैच खेलिबो। मंचेश्वर स्टेशन निकट रे मालगाड़ी 9टी बगी लाइनच्युत ट्रेन चलाचल बाधाप्राप्त। नुआदिल्ली रे अखिल भारतीय शिक्षा समागम नूतन शिक्षा नीति ने अनेक कार्यक्रम शुभारंभ करिवे केंद्र शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान। इरफान खान मो बापा से मो बापा थिले आग को रहिबे बोली कहिले राधिका मदान। जदि आपंक आम भिडी भल लगा तेब आम चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलु नहीं।